हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम टू डीबी टेक्निकल वर्ल्ड। माय नेम इज दीपांशु बहल एंड गाइस आज हम करने वाले हैं इस Oppo Reno 4 की अनबॉक्सिंग। जानेंगे इसके सारे फीचर्स एंड स्पेसिफिकेशंस को और दूंगा मैं आपको अपना फर्स्ट इंप्रेशन। तो गाइस विदाउट वेस्टिंग द टाइम लेट्स स्टार्ट द वीडियो। या रेनो के साइडवेज में भी आपको रेनो लिखा हुआ मिल जाता है। ये है मेरे पास 8GB एंड 128GB में। तो जल्दी से कर लेते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो बॉक्स ओपन होते ही सबसे पहले आपको एक सेक्शन मिलता है जहां आपको सिम ट्रे टूल के साथ कुछ क्विक गाइड्स मिलती हैं। उसके बाद आपको मिल जाता है यहाँ पे एक प्लास्टिक कवर जिसकी क्वालिटी काफी ज्यादा सही है और उसके ठीक नीचे आपको मिलता है ओप्पो का रेनो 4। तो इसको रखते हैं साइड पे, देखते हैं बॉक्स में क्या क्या है। तो यहाँ आपको सबसे पहले मिलता है सुपर वूक 65 वॉट्स का चार्जर गाइस, जो कि काफी बढ़िया चार्जिंग सपोर्ट करता है। साथ में आपको मिलती है यहाँ पे USB A to USB C केबल। साथ में आपको यहाँ एयरफोन्स भी देखने को मिल जाएंगी। चलिए जल्दी से कर लेते हैं इसको अनरैप और जानते हैं सारे फीचर्स को। तो ये है इसकी फर्स्ट लुक। तो देखने में तो काफी सही लग रहा है। बैक साइड पे यहाँ पे क्वाड कैमरा दे रखा है। ये काफी ज्यादा आपको स्लीक मिलता है। 7.7 mm की थिकनेस है इसकी। ओवरव्यू की बात करें तो यहाँ पे राइट साइड पे ग्रीन टच के साथ पावर अनलॉक बटन दे रखा है। लेफ्ट साइड पे आपको वॉल्यूम रॉकर्स मिल जाते हैं। नीचे की तरफ आपको 3.5 mm का जैक, माइक, सी टाइप पोर्ट और स्पीकर ग्रिल मिल जाती है। वहीं ऊपर की तरफ आपको यहाँ पे सेकेंडरी माइक, साथ में यहाँ 2+1 का सिम स्लॉट मिल जाता है। फीचर्स में यहाँ सबसे पहले बात करेंगे डिस्प्ले की। तो डिस्प्ले आपको मिलती है 6.5 इंचेस की फुल HD प्लस सुपर एमोलेड डिस्प्ले। साथ में आपको मिलता है गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन एंड साथ में आपको 90 हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश रेट दिया गया है। बट यहाँ ओवरऑल देखें तो यहाँ आपको डिस्प्ले का जो टच सेंसिटिविटी है वो यहाँ पे ठीक ठीक है, मुझे इतनी ज़्यादा पसंद नहीं आई है। बाकी वीडियो के कलर्स, ब्राइटनेस बहुत बढ़िया है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। बट जो टच की एक प्रीमियम फील होती है वो थोड़ी सी मेरे को यहाँ मिसिंग लग रही है। चलिए फ्रेंड्स अब बात करते हैं इसके प्रोसेसर के बारे में। तो यहाँ आपको मिलता है Qualcomm का Snapdragon 720G, साथ में मिलता है Android वर्जन 10 और यहाँ OS मिलता है आपको Color OS 7.2। प्रोसेसर देखा जाए तो यहाँ पे 720G जो आपको दिया गया है Snapdragon का, वो भी काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है। बट प्राइस के हिसाब से देखें तो यहाँ आपको 765G तक तो मेरे हिसाब से होना ही चाहिए था। बाकी जो Color OS है आपको इसमें 7.2 मिलता है, जो कि बहुत अच्छी बात है। तो फ्रेंड्स बात करूं अगर मैं बैटरी के बारे में, तो बैटरी आपको मिलती है 4000 mAh की, जिसके साथ आपको चार्जर मिलता है 65 वॉट्स का, जो कि फ़ोन को चार्ज कर देगा सिर्फ 35 मिनट्स में। तो चार्जिंग सपोर्ट तो आपको काफ़ी सही मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं इसके सेंसर्स के बारे में। तो यहाँ आपको फेस ID एंड फिंगरप्रिंट दोनों मिल जाता है। फिंगरप्रिंट को टेस्ट करें तो यहाँ पे काफ़ी सही स्पीड थी। फेस ID भी काफी ज्यादा सही काम कर रही थी। तो चलिए फाइनली बात कर लेते हैं इसके कैमरे के बारे में। तो कैमरा आपको यहाँ मिल जाता है क्वाड कैमरा, जिसमें आपको मिलता है 48 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा, जिसमें लगा है Sony IMX का 586 लेंस। वहीं साथ में आपको मिलता है 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो एंड 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर। तो फ्रंट कैमरा की बात करें तो यहाँ आपको मिलता है पंच होल में सिंगल कैमरा, जो कि है 32 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा। तो कैमरा में यहाँ आपको बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं, बट मैंने यहाँ आपको कुछ कैमरा सैंपल्स दिए हैं। कैमरा पर्सनली मुझे बहुत सही लगा इसकी जो ब्राइटनेस है, इसकी जो पिक्चर क्वालिटी है, काफ़ी ज़्यादा सही आ रही थी। फ्रेंड्स मैं अगर इसके प्राइस की बात करूं तो ये आपको मिलता है लगभग 35,000 रुपये की रेंज में। तो जहाँ तक अगर मेरा ओवरऑल एक्सपीरियंस कहता है इसको देखने यूज़ करने के बाद, तो यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिसमें कुछ अपडेशंस करी जा सकती थी। लाइक इसका जो प्रोसेसर है वो आपको 720G दिया गया है, तो यहाँ पे अगर 765G दिया जाता तो ज़्यादा बेटर होता। बाकी इसका जो वेट है वो सिर्फ 161 ग्राम है, तो काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है, जिसकी वजह से मुझे वो फील नहीं आ रही फ़ोन वाली, बिल्कुल प्लास्टिक सी डमी सी लग रही है।
बैटरी भी आपको यहाँ सिर्फ 4000 mAh की दी गई है। चार्जर आपको यहाँ दे दिया है 65 वॉट्स का। यहाँ फ़ोन के फीचर्स के अकॉर्डिंग मुझे प्राइस यहाँ थोड़ा सा हाई लग रहा है। बाकी आपको कैसा लग रहा है आप कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। सो गाइस, दिस इज़ इट अबाउट टुडेज वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो गाइस तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैं मिलूंगा आपसे नए कंपैरिजन्स एंड नई अनबॉक्सिंग के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गाइस, दिस इज़ दीपांशु बहल। जय हिंद।